Hello and welcome to each and every one of you. My name is Lionel. This video is all about communication skill, public speaking, confidence building, leadership qualities, stage fear, etc. Or in other words, this video is a complete package of a skill set which you want in your personal life and professional life to achieve success. All right. Now, who should watch this video? Basically, I would say everyone should watch this video, but specifically if you feel that I cannot come in front of public, I cannot speak a few sentences on my word in front of a group, or when I stand in front of a crowd or on a stage or a platform, I have that fear in me. That confidence is not there in me, but I want to become a leader. I want to achieve something in my life. Sometimes so happens that we have a good qualification with us, good job as well, but we are not able to move forward. We are not able to get into the next level. So what is the problem? The problem is these things like I cannot conduct a team meeting. I cannot answer my seniors. I cannot coordinate with my juniors, so on and so forth. Then you have to watch this video basically. All right. Now I would like to share a small story, a very important story about a boy. There was a young boy in a village, I would say a village. There was a young boy, and this is a real story, by the way. All right. There was a young boy, and जैसे गांव में होता है, वो भी एक मामूली सा लड़का था. Yes, he had a good background. उसकी फैमिली थोड़ी comfortable position में थी. उनके साथ थोड़ा बहुत पैसा था. खाने के लिए कोई कमी नहीं थी. कपड़े के लिए कोई कमी नहीं थी. They were able to purchase good clothes to their son. खाने के लिए बेहतरीन चीजें भी मिलती थी उनको. और अच्छा सा स्कूल भी था. So this little boy was going to the school. Right from his childhood, I would say primary, high school and everything what we call till 10th standard. This boy was coming from this background which I mentioned already. And now, after 10th, this boy evaluated him. He took some time to think about himself, not about others. He took some time to think about himself and he found out that where is he standing? कहां पे खड़ा है बंदा? 10th तो खत्म हो गया, लेकिन जब उसको लगा कि he is nothing, he is a big zero, क्योंकि पढ़ने लिखने में तो साधारण सा मार्क मिला, पास तो हुआ है, लेकिन कुछ ज्यादा या बेहतरीन अंक तो नहीं है, लेकिन कुछ तो मिला है उसको. And when it comes to sports, no, he is an ordinary sportsman, because in India, I would say that everyone or every little kid knows about cricket. So he was also playing cricket. He has not achieved something in cricket. No, he has not done that. So, पढ़ने लिखने भी उतना कुछ खास नहीं है, खेलने में भी उतना खास नहीं है. और when it comes to, you know, essay writing or speech competition, which ये जो स्कूलों में होता रहता है, तो he has never participated in any of them. He has never ever participated till the completion of 10th standard. He has not participated in a single competition. All right. Big zero again. पढ़ने लिखने में average, sports में नहीं है, थोड़ा बहुत है, वो भी कुछ फायदा नहीं है. और all these things like competitions, talking, nothing. लोगों के सामने भी बात करने को नहीं आता है. He cannot speak in front of people. At home, maybe in parents, little bit of family members, a little bit of a friend circle. Yes, he is comfortable to talk. Other than that, he cannot talk. He has no confidence to talk to his own teachers. So finally, this young boy decided that till now, I am a big zero. Conclusion is simple. I am a big zero. Now he took some time to see what he should become or where he should go. Okay. So first and foremost thing this boy did is he changed everything what he's having till 10th standard. Till 10th standard what he was having, he tried to change everything. Like school, he changed the environment of the school. He was going in one particular place. Now he left that place, though that place was having a, you know, 11th, 12th standard and graduation and all, but he didn't want it to go there. He went somewhere else. So when he went to somewhere else, he got new friends, new teachers, everything is new. Okay, only his family is something which is old. Okay, then everything is changed.
सब बदल दिया उसने, दोस्तों को बदल डाला, अपने स्कूल कॉलेज को बदल डाला, एवरीथिंग ही चेंज्ड। ही फिनिश्ड हिज 11th, ही कंप्लीटेड हिज 12th, 13, 14, 15, or what we call graduation. He finished his graduation. And after the graduation, he again sat for some time. फिर से थोड़ा बहुत टाइम वक्त निकाल के अपने आप पे सोचने लगा और उसको लगा कि now where am I standing? अभी 10th के बाद उसने यही किया था और उसको पता चला कि वो कहां पे खड़ा है, कौन से एक लेवल पे खड़ा है. Now after his graduation, he did the same thing, same analysis, and what the result was something mind-blowing. Result was something amazing. Result was something which is beyond his imagination. Yes. Now he started getting a good marks. His marks were above 70%. Okay. In sports, yes, he is there in sports now. Previously, he was only playing cricket. Now he moved to some other games and he has achieved something. He has a few certificates, medals, trophies with him. He has achieved something. He represented his college at the university level, so on and so forth. So now he started participating in all the activities after his 10th standard, like jo competition school mein hote hai, jo bhashan ka competition hota hai, likhne ka competition hota hai, you know, debate competition, and all the competition he participated irrespective of getting prizes or no, but he was getting so many prizes. He got so many trophies, medals and all in studying. Yes, he's 70% and so on here and there, 5 marks, 65% or 75% sometimes here and there. In sports, he is there. He is able to talk in front of people. He is able to write something when a topic is given to him. He is able to debate. He is able to build a good relationship with his teachers. He was very close to teachers now. He is friendly with teachers and teachers are also friendly with him. And he had that confidence to talk to his teachers. He had that confidence to talk to his elders. Family mein bhi ek achha mausam create ho gaya. College mein bhi ek achha mausam create. He had a good friends now as well. So, now there was a drastic change. Or I would use a nice word called transformation. After 10th standard, he analyzed something. After graduation, he analyzed something. Results are mind-blowing. Totally changed. Okay. Now, who is this boy? Very simple. This boy is none other than the person who is standing in front of you and giving a huge lectures and taking this video, taking this session on confidence building, stage fear. Yes, it's me. It's Lionel. Let's get into the topics now. First, I would like to start with one of my favorite topic, and that is none other than stage fear. Stage fear mera bahut pasandidar topic hai. Wo isliye hai kyunki जहां भी मैं प्रोग्राम के लिए जाता हूं, कुछ ट्रेनिंग देता हूं, तो अगर मैं सवाल पूछूं लोगों से कि हाउ मेनी ऑफ यू हैव स्टेज फियर, आउट ऑफ 10 आई वुड से अराउंड 6 to 7 पीपल विल रेज देयर हैंड सेइंग दैट दे हैव स्टेज फियर. मैं कहीं भी बोलूं या पूछूं लोगों से कि किसको किसको स्टेज फियर है, तो 10 में से 6 या 7 लोग जरूर अपना हाथ ऊपर करते हैं. लेकिन असली में, इन रियालिटी, डू यू थिंक दे हैव स्टेज फियर और डू यू थिंक यू हैव स्टेज फियर? लेट्स डिस्कस दिस. व्हेनेवर वी सी अ पर्सन इज हैविंग स्टेज फियर, सो व्हाट इज स्टेज फियर, व्हाट्स हैपनिंग टू यू व्हेन वी आस्क देम. अगर एक बंदा बोलता है कि मेरे में स्टेज फियर है, और अगर मैं पूछूं उनसे कि क्या है स्टेज फियर, है आप में कैसा है, अगर ये मैं पूछूं तो हमको जरूर कुछ ना कुछ जवाब मिलता है कि मैं जैसे लोगों के सामने खड़ा रहता हूं तो सब कुछ भूल जाता हूं. इफ आई स्टैंड इन फ्रंट ऑफ पीपल आई फॉरगेट एवरीथिंग. दो आई प्रिपेयर्ड वेरी नाइसली, बहुत सारी तैयारी मैंने की थी, सब कुछ सीखा था, सब कुछ मुझे आता था, लेकिन जैसे मैं लोगों के सामने खड़ा रह पाया मैं सब कुछ भूल गया. दिस इज द फर्स्ट थिंग एंड दे कंक्लूड सेइंग दैट दे हैव स्टेज फियर. दूसरी, जैसे मैं लोगों के सामने खड़ा रहा दिल धड़कना स्टार्ट हुआ. दिल तो नॉर्मली धड़कता है, लेकिन जैसे लोगों के सामने आता हूं तो तेजी से धड़कना शुरू कर देता है. एज एन व्हेन आई स्टैंड इन फ्रंट ऑफ पीपल माय हार्ट बीट्स इंक्रीज ड्रास्टिकली एंड दे कंक्लूड सेइंग दैट दे हैव स्टेज फियर. थर्ड, एसी रूम में बातचीत होती है या फैन रहता है, ठंडा मौसम रहता है, लेकिन फिर भी पसीना निकलता है. लोगों के सामने जैसे खड़ा रहने को आया, पसीना निकल गया, और वी कंक्लूड सेइंग दैट I have stage fear. And the last thing,
which people say is that जैसे लोगों के सामने एक 10 लोग, ज्यादा लोग भी नहीं चाहिए, 10 लोग हैं एक मीटिंग रूम में और मैं सामने खड़ा रहा तो हाथ पैर कांपने लगते हैं, माई लेग्स माई हैंड स्टार्ट शिवरिंग एंड आई कंक्लूड सेइंग दैट स्टेज फियर. सो व्हेन आई स्टैंड इन फ्रंट ऑफ पीपल आई फॉरगेट एवरीथिंग, आई हैव स्टेज फियर. माई हार्ट बीट इंक्रीजेस, आई हैव स्टेज फियर. आई गेट यू नो स्वेटिंग कम्स आउट, आई गेट स्वेटेड, स्टेज फियर. एंड माई हैंड्स माई लेग्स आर शेकिंग, आई हैव स्टेज फियर. सो वी गेट इन टू द कंक्लूजन दैट वी हैव स्टेज फियर वेरी अर्ली. लेकिन इन सब चीजें जिसमें है, जो भी बंदा जिसको लगता है कि लोगों के सामने ये सब होता है, डू यू थिंक ही इज हैविंग स्टेज फियर? बिकॉज दीज आर द मिथ्स अमॉन्गस्ट अस, दीज आर द मिथ्स अमॉन्गस्ट अस. लोगों के मन में, दिल में ये गलत फहमी है कि उनको स्टेज फियर है. हकीकत में ये सब चीजें रहने पर उसको स्टेज फियर नहीं बुलाया जाता है. वी आर गेटिंग इन टू रॉन्ग कंक्लूजन्स, विच आई वॉन्ट टू क्लियर इट. एंड आई एम गोइंग टू क्लियर दिस रॉन्ग कंक्लूजन्स और दिस मिथ्स अबाउट स्टेज फियर बेस्ड ऑन माई ओन एक्सपीरियंस, बिकॉज आई हैव होस्टेड मोर देन 600 इवेंट्स नाउ. आई हैव बीन कंडक्टिंग मेनी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स इन द पास्ट एंड ऑल्सो नाउ. सो आई नो एग्जैक्टली वॉट्स गोइंग हैपनिंग in a person physically, what's the problem and all this, about which I will be discussing with you, I will be sharing with you. Now, what is stage fear? In simple words, if you type in Google, you may get a good definition. You read few books or some other training programs, you may get hundreds of definitions about stage fear. But this is what I feel the most simplest definition about stage fear. And that is, one person cannot stand in front of two or more people for more than 5 seconds. Then it is called stage fear. I repeat, one person cannot stand in front of two or more people for more than 5 seconds. Then you have stage fear. एक बंदा दो या ज्यादातर लोगों के सामने 5 सेकंड के लिए खड़ा नहीं रह पाएगा तो उसको जरूर स्टेज फियर है. Now you have to decide. Can't you stand in front of people for 5 seconds? I'm not asking you to talk here. Huh? Just standing in front of a crowd or a people, not a huge crowd, I would suggest 5 to 10 people, log samne hai and you are standing in front of people or in front of them, can't you stand for 5 seconds? If you can stand for 5 seconds with all those difficulties which you discussed, that sweating, shivering and all those things, but still you are able to stand, that means you do not have stage fear. दोस्तों, मैं आज ये बताना आया हूं यहां पे इस वीडियो के जरिए कि अगर आपके मन में ये चीज है कि मेरा यू नो दिल धड़कने लगता है, तेजी से धड़कना लगता है, मुझे पसीना निकलता है, हाथ पैर कांपने लगते हैं, मैं सब कुछ भूल जाता हूं, तो आपको स्टेज फियर का प्रॉब्लम नहीं है, आप में स्टेज फियर नहीं है. लेकिन आप अगर लोगों के सामने खड़ा नहीं रह पाओगे 5 सेकंड के लिए तो आपको स्टेज फियर है. ओके, आई वुड लाइक टू शेयर वन स्मॉल एग्जाम्पल. व्हेन आई वॉज इन कॉलेज, देर वॉज वन बॉय हु वाज सीनियर टू मी इनफैक्ट, एंड he was not coming in front of anyone. He was just attending the class, studying by his own, writing the exams and finish. He was never participating in any events. I have not seen him participating. मैंने कभी देखा नहीं उसको किसी कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हुए. और क्या होता है, एक दिन वो एक ड्राइंग कंपटीशन में, इट्स इन अ डिग्री फॉर सम इवेंट, देर वॉज अ ड्राइंग कॉम्पिटिशन एंड ही पार्टिसिपेट इन अ ड्राइंग कॉम्पिटिशन. ड्राइंग कॉम्पिटिशन में तो किसी के सामने खड़ा रहना नहीं है, कुछ भाषण देना नहीं है, बस अपना पेपर और अपना चीजें लेकर ड्राइंग करना है. एंड ही गॉट सेकंड प्राइज. Okay, he drew a nice drawing and he received second prize, and that was the prize distribution ceremony. Stage was there and there were, I think, around 200-300 students were sitting and also teachers were sitting, and there were guests on the stage, and someone announced, the host, the MC announced that yeah, second prize in drawing competition goes to so and so. And this guy who was sitting in the crowd, he went up to the stage. From the steps he entered, he greeted the guest, he took the certificate and prize and he collapsed there. This is stage fear. This is exactly stage fear, where he is not able to stand in front of a crowd for more than 5 seconds. Within those 5 seconds, he will collapse. That is stage fear. Then we took him to the backstage, we gave him water, and he is absolutely normal within no time, maybe 1 or 2 minutes, he is normal, absolutely normal. This is stage fear. Now, do you think you have this?
I am sure out of those 7 or 6 people out of 10 who raise their hand saying that they have stage fear, they do not have stage fear in reality. You understood? This is a myth that dil tezi se dhadakne lagta, all this that you have stage fear. No, you don't have stage fear. Remember, if you think, if that is there in your mind, please remove it right now, right away, that you do not have stage fear. अभी मैं बता देता हूँ, ये सब चीजें जो होने लगते हैं ना लोगों के सामने खड़ा होके जब बात करना शुरू होता है, तो ये सब चीजें जो अपने शरीर में बदलाव जो हो जाता है ना, उसके कारण क्या है ये मैं बता देता हूँ. बट फर्स्ट आई वॉन्ट एवरी वन ऑफ यू हु फील दैट यू हैव स्टेज फियर, काइंडली रिमूव दैट यू डोंट हैव, काइंडली रिमूव इट फ्रॉम योर माइंड एंड हार्ट दैट यू डोंट हैव स्टेज फियर. आई थिंक दिस पॉइंट विच आई वॉन्ट टू मेक इट वेरी क्लियर. ओके, इफ यू हैव स्टेज फियर, यू कैनॉट स्टैंड इन फ्रंट ऑफ पीपल फॉर 5 seconds, विच यू नीड टू एनालाइज बाय योर सेल्फ. मैंने बहुत सारे मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में ये साबित कर दिया है. यू नो पीपल, आई आस्क देम टू जस्ट कम अप, राइट अप एंड स्टैंड इन फ्रंट ऑफ मी नेक्स्ट जस्ट फॉर 5 seconds. आई जस्ट मेक देम टू स्टैंड इन फ्रंट ऑफ मी, मेरे साथ खड़ा रहने को बोलूंगा लोगों के सामने 5 सेकंड के लिए. और जैसे 5 सेकंड होते हैं वो लोग यहां वहां देखना शुरू कर देते, मैं बोला आपको स्टेज फियर नहीं है, चले जाओ. सो रियलिटी में वो जो स्टेज फियर नाम के जो परसेंटेज अगर मैं बताऊं, तो मुझे लगता है कि कहीं 10,000 लोगों में एक बंदे को हो सकता है. आउट ऑफ 10,000 पीपल देर मे बी 1 पर्सन हु इज एक्चुअली हैविंग स्टेज फियर, नहीं तो सब मिथ्स है. ओके, सो नाउ लेट मी टेल यू अबाउट दिस स्टेज फियर. ये जो मैंने बताया, जो चीजें बताया ना, ये सब कुछ भूल जाता हूं, ये वो सब, उसके बारे में मैं आता हूं. क्योंकि मुझे यकीन है कि आपके मन में भी ये सवाल उठता है कि अगर मेरे को स्टेज फियर नहीं है, तो जब मैं लोगों के सामने खड़ा रहता हूं, तो ये सब क्यों होता है मेरे अंदर. उसका जवाब मैं ये दूंगा. पहला और ये है कि मैं भूल जाता हूं लोगों के सामने. आई फॉरगेट थिंग्स व्हेन आई कम इन फ्रंट ऑफ क्राउड. ऑलराइट, मैं बहुत सारा टॉपिक लेता हूं, तैयारी करता हूं, सब कुछ जो मुझे आता है, मैं जब शीशे के सामने खड़ा रह के बोल पाता हूं, मैं सब कुछ आता है मुझे, बाथरूम में नहाते वक्त भी मैं बोलता हूं और तब भी मुझे आता है. लेकिन जैसे मैं प्रोग्राम शुरू होता है, मेरा चांस आता है, मैं लोगों के सामने खड़ा नहीं रह पा रहा हूं, क्योंकि मैं भूल जाता हूं सब कुछ. आई फॉरगेट थिंग्स व्हेन आई स्टैंड इन फ्रंट ऑफ क्राउड. Yes, this is not stage fear. Again, I'm making, this is not stage fear. I'll tell you why this happens. As per science, when you stand in front of people or when you are in a normal condition also, when you think multiple things at a time, you tend to forget everything. जब भी आप खड़े रहें और बहुत सारी चीजें, बहुत सारे विचार जब आपके मन में आते हैं ना, तो सब कुछ भूल जाते हैं. सो इसका इलाज क्या है? व्हाट इज द सॉल्यूशन फॉर दिस? सॉल्यूशन इज, आई एम श्योर बेस्ड ऑन अ पर्टिकुलर टॉपिक यू विल बी प्रिपेयरिंग अ मटेरियल, प्रिपेयर इट वेल, प्रैक्टिस इट वेल, एंड व्हेन यू कम इन फ्रंट ऑफ अ क्राउड, जस्ट थिंक अबाउट दैट पर्टिकुलर टॉपिक विच यू प्रिपेयर्ड. व्हेन यू आर स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ अ क्राउड, स्टैंड एंड जस्ट थिंक ऑफ that particular topic which you prepared, only about that topic. But normally why you get into this confusion और आप सब कुछ भूल जाते हैं, वो इसलिए कि जैसे लोगों के सामने खड़ा रहते हैं, आप ये सोचना शुरू कर देते हैं, तैयारी तो आपने की है, वो विचार, वो विषय, सब कुछ आपके माइंड में है जो आपने प्रैक्टिस किया है, सब कुछ तो ठीक है. लेकिन जैसे सामने खड़ा रहते हैं, ये सोचना शुरू करते हैं, मैं कैसा लग रहा हूं, मैं कैसे दिखता हूं, लोग मुझे कैसे देख रहे हैं. और ये भी लोग, कुछ लोग तो पहचान में है, कुछ लोग पहचानते भी नहीं, मैं तो पहचानता नहीं हूं इन लोगों को, नए चेहरे हैं, ये सब कुछ विचार आपके मन में रहता है. मैं कैसा दिख रहा हूं, ये लोग मुझे क्या बोलेंगे, अब क्या सोच रहे होंगे, प्रोग्राम के बाद क्या सोच रहे होंगे, फिर क्या फीडबैक मिलेगा, मेरा क्या होगा, मेरा क्या तरक्की होगी या पूरा बर्बाद हो जाऊंगा, ये सब कुछ सोचना शुरू होता है. वो जो बेहतरीन स्पीकर्स है ना, जिनको आप रोल मॉडल समझते हैं या जिनका वीडियोस आप देखते हैं, जिनको आप फॉलो करते हैं, जिनकी बुक्स आप पढ़ते हैं ना, वो लोग जैसे लोगों के सामने आते हैं ना, वो लोग कुछ नहीं सोचते. ये लोग नए हैं, पुराने चेहरे हैं, नो प्रॉब्लम. इट मे बी न्यू पीपल, इट्स एन अपॉर्चुनिटी फॉर देम टू लर्न अबाउट यू, टू सी अबाउट यू, टू लिसन टू यू. इट्स एन अपॉर्चुनिटी फॉर देम. एंड फॉर दोज पीपल हु ऑलरेडी नो अबाउट यू, इट्स अ रिपीटेशन. So they will never think about all those things. They will only think that what topic I have prepared and I am going to deliver it.
those points which are made up in my mind during my practice, during my preparation, I will just concentrate on those things. I will not see who is looking at me, what he or she is thinking about me, what the feedback I may get after the session. No. This is the time you do mistake where you tend to forget things. आप जैसे लोगों के सामने आके भूल जाते हैं सब कुछ, तो इसका मतलब यह है कि आप मल्टीपल थिंग्स को सोचने लगते हैं जो आपने प्रैक्टिस नहीं किया है. आपने प्रैक्टिस एक टॉपिक पर किया है, एक प्रेजेंटेशन पर किया है, तो उसी को याद रखो और उसी पे आप प्रदर्शन दे दो. दैट्स ऑल. जस्ट कॉन्सेंट्रेट ऑन द टॉपिक विच यू प्रिपेयर्ड एंड गो ऑन विद इट. वंस यू फिनिश्ड इट, देन यू सी द फीडबैक. उनको पसंद आया, वो लोग क्या बोलेंगे, यू सी लेटर. एनी हाउ दे विल टॉक आफ्टर दैट ओनली, दे कैन नॉट टॉक इन बिटवीन. ऑलराइट, वो पहचान में है, नहीं पहचान में है, जाने दो यार. यू अपना काम करो, जो काम के लिए आप यहां पे आए हो, खड़े हो, वो काम कर दो. एंड आई एम श्योर व्हेन यू कॉन्सेंट्रेट ऑन ओनली वन थिंग, यू विल नेवर फॉरगेट अदर थिंग्स, और यू विल नॉट कॉन्सेंट्रेट ऑन अदर थिंग्स. ऑलराइट, दिस इज द फर्स्ट मिथ विच वी हैड, दैट लोगों के सामने भूल जाने का मेरे में स्टेज फियर है. नहीं, यू डोंट हैव स्टेज फियर, दिस इज अ डिफरेंट इश्यू. ऑलराइट, नाउ नेक्स्ट, दिल तेजी से धड़कने लगता है. जैसे लोगों के सामने मैं खड़ा रहता हूं, दिल तेजी से धड़कने लगता है. वहां जब मैं बैठा था लोगों के बीच में, लोगों के साथ, तब मैं एकदम नॉर्मल था. जैसे मैं खड़ा होकर यहां तक पहुंच गया, इट इज नॉट इवन अ मैटर ऑफ टू मीटर्स और थ्री मीटर्स, मेरा दिल एकदम तेजी से धड़कने लगा. माई हार्ट बीट इंक्रीज ड्रास्टिकली. आई हैव स्टेज फियर. नो, अगेन, जो मैंने बताया था, आपको स्टेज फियर नहीं है. आपको स्टेज फियर नहीं, इट्स अ कनेक्टिविटी. व्हेन यू थिंक मल्टीपल थिंग्स, यू फॉरगेट थिंग्स, एंड व्हेन यू फॉरगेट थिंग्स, योर नर्वस सिस्टम विल स्टार्ट फ्लोइंग द ब्लड विद इन योर बॉडी एट अ फास्टर रेट. आपके शरीर में खून एकदम तेजी से दौड़ रहा है. क्यों दौड़ रहा है? क्योंकि आप बहुत सारी चीजें एक दफा सोचने लग रहे हैं, तो कंफ्यूज नर्वस सिस्टम तो होता है. उसको एक ही सिस्टम 1 2 3 4 5 मालूम है, लेकिन आप 6 7 8 9 10 साथ में अगर लोगे तो नर्वस सिस्टम नर्वस हो जाता है. या इन अदर वर्ड्स, द ब्लड फ्लो इन योर नर्वस सिस्टम विल इंक्रीज. एज एंड व्हेन देयर इज अ इंक्रीज ऑफ ब्लड फ्लो इन योर नर्वस सिस्टम, डेफिनेटली योर हार्ट शुड पंप फास्टर. बस इतना ही है. आपका दिल तेजी से धड़कने लगता है, वो इसलिए क्योंकि अब बहुत सारे विचार एक दफा सोचने लगते हैं. विचार तो भूल ही जाते हैं, इसके साथ साथ आपका खून भी, आपका ब्लड प्रेशर भी इनसाइड योर बॉडी, इट विल ड्रास्टिकली इंक्रीज. एंड इट्स हार्ट्स जॉब, हार्ट इज डूइंग इट्स जॉब. यू शुड फील प्राउड, ये हार्ट इज डूइंग दैट जॉब, दैट इट्स पंपिंग वेरी फास्टर द ब्लड, बिकॉज द ब्लो इनफ्लो एंड इनफ्लो ऑफ ब्लड टू द हार्ट इज मोर, सो आउटफ्लो इट शुड बी एट द सेम लेवल, एट द सेम speed. So this is what it is. So basic thing what you have to, when you come and stand in front of people, relax first. At least give 10 seconds, 5 to 10 seconds. Just see people, give a smile, nothing. They are not your against party or your enemies. They are your friends, or they, you have given them an opportunity to listen to you, to see you. All right? So be joyous in your nature, be smiling, relax yourself and think of those things what you prepared and execute things. Alright, so maine do cheezon ka hal bataya. Ek jo cheez hai, main logon ke samne bhul jata hu, uske liye ek hi vichar ko man mein rakhna chahiye, jo aapne prepare kiya tha wahi vichar. Dusra, heartbeat zyada hota hai, hone do, usme kuch problem nahi hoga. When you think multiple things, it will increase. When you don't think, it will relax. So as and when you finish your training, when you go back to your seat, you are relaxed and your heartbeat comes to the normal level. So why can't you do that relaxation when you're standing in front of people? All right? Teesri cheez, pasina nikalta hai. Jaise logon ke samne aata ho, AC kitna bhi tez ho, fan kitna bhi tez se daudta ho, lekin mujhe to pasina nikal raha hai. Mere chehre pe pasina nikal raha hai. Why? Again, connectivity. When your heart beats faster, no? Jo normal speed se zyada, jab tezi se aapka heartbeat nikalne lagta hai na, तब नॉर्मली, ये बॉडी के लिए नॉर्मल तो नहीं है. नॉर्मली योर हार्ट बीट डजंट बीट सो मच, ओनली ऑन अ स्पेशल ओकेशन व्हेन यू गेट योरसेल्फ मेस्ड अप, नर्वस, दैट्स व्हेन दिस हैपेंस. एंड देन ऑटोमेटिकली व्हेन द ब्लड फ्लो इनसाइड योर बॉडी एंड हार्ट बीट्स आर इंक्रीज्ड, योर बॉडी विल शो अ रिएक्शन इन द फॉर्म ऑफ स्वेट. ऑलराइट, देखो उन लोगों को जो एकदम रिलैक्स होके सामने खड़ा रहते हैं, अपना जो टॉपिक जो सोचा है उसके बारे में बात करते हैं, उसके बारे में सोचते हैं,
उनका हार्ट बीट भी कोई बढ़ाव नहीं होता, वो नॉर्मल से बात करते हैं, उनका हार्ट बीट भी नॉर्मल रहता है, पसीना भी नहीं निकलता है, जान चाहे गर्मी में खड़े हो तब भी पसीना नहीं निकलता है, वो इसलिए क्योंकि वो लोग रिलैक्स्ड है। ऑलराइट, सो नेक्स्ट, तो मैंने इसके लिए आपको इलाज बताया कि पसीना निकलता है तो निकलने दो, नो प्रॉब्लम, पसीना निकलने से क्या होता है, कुछ नहीं होता है, उतना ज्यादा मेकअप तो नहीं करते हम लोग ट्रेनर्स, तो ज्यादा मेकअप नहीं करते हैं, ओके, एनीवे पसीना नहीं निकलता है इफ यू आर रिलैक्स, एंड इफ यू आर नॉट रिलैक्स देन लिटिल बिट ऑफ स्वेट विल कम, इट्स ओके, टेक अ कर्चीफ और अ टिश्यू पेपर एंड यू कैन वाइप इट, नो प्रॉब्लम, नो वन विल ऑब्जेक्ट यू। आप अगर एक विचार पर बात कर रहे हैं तो कोई आपको ये नहीं बोलेगा ये यूज नहीं करो, वो यूज नहीं, कोई नहीं बोलेगा, बी रिलैक्स्ड, कंफर्टेबल, थिंक दैट इट्स योर ओन होम, योर ओन फील्ड, एंड गो अहेड विद दैट। सो दैट इज वन, कनेक्टिंग टू दैट अगेन, हाथ पैर कांपने लगते हैं, कनेक्टिंग, इट्स द सेम थिंग, व्हेन यू थिंक मल्टीपल थिंग्स यू ट्रेंड टू फॉरगेट थिंग्स एंड योर हार्ट बीट विल इंक्रीज ऑटोमेटिकली बिकॉज द ब्लड फ्लो इनसाइड योर बॉडी विल इंक्रीज, दैट विल रिजल्ट टू स्वेटिंग, एंड when there is a sweating inside the body, when the nervous system is full of flowing of blood, inflow and outflow to the heart, your hands and legs on which you are, you know, standing, the stress which is built up on your legs and hands, it tend to shake a bit, vibrate a bit, that's all. Lekin aap in sabhi cheezon ka mool jad jo hai, pehle point mein hai, ki when you prepare yourself, you practice yourself, when you can come in front of people, be relaxed. Koi dushman nahi hai. सब दोस्ती है, ओके, बी रिलैक्स्ड, थिंक व्हाट यू हैव प्रिपेयर्ड एंड एग्जीक्यूट, बताओ लोगों को, अपना ट्रेनिंग दे दो, अपना जो भी बात करना है, भाषण देना है, सब कुछ दे दो, सो नो हार्ट बीट विल हैव एनी प्रॉब्लम्स, पसीना भी नहीं निकलेगा, हाथ पैर भी नहीं कांपेगा, जब अब नर्वस होते हो, जब यू आर नॉट कॉन्फिडेंट इन टॉकिंग, आई विल कंटिन्यू इन अदर स्लाइड्स, यू विल बी कम टू नो अबाउट कॉन्फिडेंस बिल्डिंग एंड ऑल दोस थिंग्स, यू विल कम टू नो, बट फॉर नाउ स्टेज फियर को स्पेसिफिक कॉन्सेंट्रेट कर रहा हूं मैं, और स्टेज फियर के लिए मैं ये बताना चाहता हूं आपको कि बिल्कुल नर्वसनेस नहीं है, और जो भी इन छोटी मोटी चीजों है, पसीना निकलता है, हाथ पैर कांपने लगते हैं, ये स्टेज फियर नहीं है। ऑलराइट, आई एम श्योर यू विल फॉलो नाउ स्टेज फियर कॉन्फिडेंटली, प्रिपेयर वेल, प्रैक्टिस वेल एंड एग्जीक्यूट थिंग्स, दैट्स ऑल। आई वुड लाइक टू शेयर अ स्मॉल स्टोरी विद यू, दिस स्टोरी समथिंग इज नॉट माई स्टोरी बेसिकली, ये मेरी कहानी तो नहीं है, ये मैंने जब लगता है शायद मैं कॉलेज में था, एक ट्रेनिंग प्रोग्राम में ये स्टोरी मैंने सुना था, ठीक है, मैं आपके साथ शेयर करना इसलिए चाहता हूं क्योंकि ये स्टोरी से मैंने बहुत कुछ सीखा है, उस दिन से आज तक बहुत कुछ सीखा है स्टोरी में, और आप लोगों को भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अगर आप स्टोरी को आजमा सकते हैं तो। ये स्टोरी में, ये कहानी में दो अंग है, जो पहले का हिस्सा है ये हम सब लोगों ने सुना ही है बचपन में या कहीं पे भी बुक्स में, प्राइमरी स्कूल्स के बुक्स में कहीं तो सुना होगा, लेकिन जो एडिशनल वर्शन है, जो एक्सपांडेड वर्शन है, ये शायद हम लोग ने से नहीं सुना है, और उसी वर्शन में हम लोग को ज्यादा सीखने को मिल रहा है इन दिस करेंट वर्ल्ड। ऑलराइट, द स्टोरी ऑफ अ कैप सेलर, व्हेन वी आर लिटिल, व्हेन वी हैव हर्ड अबाउट दिस कैप सेलर स्टोरी, वेयर अ कैप सेलर वॉज देयर एंड ही वॉज सेलिंग कैप्स इन अ विलेज एंड इट वॉज हॉट सनी डे and he was tired of selling the caps, so he found a big banyan tree and there was shade beneath it, so he kept all his caps over there and then he was taking a bit of rest. Unfortunately or fortunately, he felt sleep, and once he got up after an hour, he found that there were no caps at all, and he saw up, all the monkeys were playing with these caps. That means that monkeys, when he was sleeping, took all the caps and they were playing on the पेड़ में खेल रहे थे सब बंदर, ठीक है। तो उसने एक आइडिया सोचा, और आइडिया यह था कि उसके पास एक कैप था जिसके ऊपर वो सो रहा था, ऑन विच ही वॉज स्लीपिंग, सो ही जस्ट रिमूव दैट कैप एंड शोड टू ऑल द मंकीज एंड थ्रिव इट डाउन, एंड ऑल द मंकीज डिड द सेम थिंग, दे ऑल डिड, दे शोड द कैप्स टू ईच एंड एवरी वन ऑफ देम एंड दे थ्रिव इट डाउन, ही कलेक्टेड द कैप्स एंड वेंट ऑफ। दिस इज द स्टोरी जब बचपन में हम लोग ने यह सुना था, हमारे लेसन्स में या प्राइमरी क्लास के लेसन्स में कहीं तो सुना होगा। अब उसका एडिशनल वर्शन, एक्सपांडेड वर्शन जो मैं आपको बोलना चाहता हूं, कि उस कैप सेलर का ग्रैंडसन, ग्रैंडसन ऑफ दैट कैप सेलर, आई एम टॉकिंग अबाउट दिस हाफ ऑफ द पार्ट ऑफ द स्टोरी इज करेंट, दिस वॉज पास्ट, ओके। उसका ग्रैंडसन यही काम करता है, टोपी बेचने का काम करता है, कैप सेलिंग बिजनेस, ओके, एंड ही ऑल्सो वेंट टू द सेम विलेज, ही वॉज ऑल्सो सेलिंग
the caps, and that was also a hot summer day, and he's tired. Now the story is about grandson, huh? Not the grandfather, it's a grandson story. And he was selling the caps, he was tired. He found the same banyan tree. Banyan tree will live for 100-200 years. And there was shade beneath it. And he kept all his caps and taking a bit of rest. And he fell asleep. When he got up, there were absolutely no caps. And he saw up, monkeys were playing. Now, what he should do? There was one cap which was under him on which he was sleeping. Simple. He removed the cap, showed it to the monkeys and threw it down. And he was waiting when the monkeys are throwing their cap. Unfortunately, there was one small little monkey from the top came running down, took the cap which he threw and went off. और ऊपर जाके चुप नहीं रहा, ऊपर जाके कुछ और बोला, बहुत जरूरी है हम लोगों का. ऊपर जाके वो छोटा सा बंदर क्या बोला, ये मूर्ख मानव सोच रहा है, समझ रहा है कि सिर्फ उसी को दादाजी है, हमें भी अपना दादाजी है और ये कहानी हमारे दादाजी ने भी हमको बताया था. सो Ladies and gentlemen, what we learn from this story, it's very, very inspirational story if you get depth, meaning of it. जैसे पुराने जमाने में होता हुआ करता था, आप उसी तरह से आगे बढ़ोगे तो कभी कामयाब नहीं हो पाओगे. You will never succeed following the old rules, old techniques. That's why we say world is changing every now and then. The change is a constant term. सब आपको सुनने को मिलेगा. Change word के बारे में आपको बहुत सारी चीजें सुनने को मिलेगा, लेकिन उस एग्जाम्पल में जो है दिखाया गया है, अगर वो नौजवान या ग्रैंडसन, इफ यू हैव यूज अ लिटिल बिट ऑफ ब्रेन एंड और आई वुड से इफ यू वुड हैव डन समथिंग न्यू ऑन हिज ओन क्रिएटिव एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ मॉडर्न जनरेशन ऑफ द मॉडर्न वर्ल्ड, ही कुड हैव अचीव्ड सक्सेस, बट ही अचीव्ड फेल्यूर. फेल तो गया, जो था उसके पास एक कैप वो भी लुट गया. एंड द रीजन बिहाइंड दिस इज He followed old technique or the traditional way of thing. So, दुनिया बदल रही है दोस्तों, हमें और आपको, मुझे और आपको जरूर बदलना है, तभी हम जो के कामयाब हो पाओगे, कामयाब हो सकते हैं. तो यही एग्जाम्पल जो मैं बहुत कुछ सीखा हूं, हर बार मैं अपना सोचता हूं कि जो मैंने पिछले बार किया था वो मैं आगे नहीं कर पाऊंगा, आगे नहीं करूंगा, वो इसलिए क्योंकि मुझे सक्सेस चाहिए. इफ यू वॉन्ट सक्सेस काइंडली, मिस्टेक तो हो गया है पुराना जो आप बदल नहीं सकते, लेकिन उस मिस्टेक से जो सीखने को मिला है कि दोबारा वो मिस्टेक ना हो जाए अपनी अपनी जिंदगी में, दैट इज समथिंग विच वी हैव टू टेक केयर ऑफ. ऑलराइट, नाउ आई एम गोइंग टू अ स्मॉल स्लाइड एंड यू कैन सी ऑन द स्लाइड द फर्स्ट पिक्चर इज जंपिंग फ्रॉम वन एंड टू अनदर एंड एंड इन बिटवीन देर इज अ स्पेस और इन अदर वे इट्स अ डेंजर अ रिस्क. ऑलराइट, नाउ ये जो बंदा है वहां से कूद रहा है, मे बी फॉर गुड, from bad to good, from failure to success, for something negative to positive, आपको भी करना पड़ेगा. लेकिन आप कूदोगे ही नहीं तो success और failure बात की बात है, लेकिन पहला जो step है, जो first step जो आपको दिख रहा है इस field में, you have to jump, means you have to put in your efforts. If you don't put in your efforts and that willingness to change yourself as per the modern requirements, as per the modern world, you will never achieve success. बहुत सारे लोग फेल्यूर हुए हैं, सक्सेस हुए हैं, लेकिन जो बेसिक लाइन है, जो बॉटम लाइन है, दे हैव पुट इन देयर एफर्ट्स. सो दोस्तों, एफर्ट्स डाल दो. मुझे स्टेज फियर है, मैं लोगों के सामने बात नहीं कर सकता हूं, मुझे पास कॉन्फिडेंस नहीं है, मैं यहां से आता हूं, मैं वहां से आता हूं, मैं गांव से आता हूं, मैं एक छोटा सा कॉलेज से आता हूं, डजंट मैटर एट ऑल. बट पुट इन योर कंटिन्यूअस एफर्ट्स, बिकॉज योर कंटिन्यूअस एफर्ट्स विल लीड टू फेल्यूर, मे लीड टू फेल्यूर एट द बिगिनिंग and then lead to success afterwards, or your efforts may directly lead you to success, you never know, but the thing is that you have to try by yourself. All right, second slide jo aapko dikh raha hai, I can't do it, haar manna apne aap mein haar manna, prayas karne se pehle hi haar manna, prayas karne ke baad ek hi fail ho sakta hai ya success ho sakta hai, you don't know, which is not in your hand, but prayas karna aapke haath mein hai. So I can't do it, the can't जो वर्ड है, जो शब्द है, उसका अगर टी निकाल दोगे तो दो शब्द मीनिंगफुल बनता है, द सेंटेंस विल बिकम मोर मीनिंगफुल, दैट आई कैन डू इट. यस, यू कैन डू इट, बट यू हैव टू डू इट, बिकॉज इफ यू कैन डू इट ओनली द रिजल्ट विल कम. ऑलराइट, सो जिंदगी में आप यही सोचकर आगे बढ़ो कि यू कैन डू इट, ये कभी मत सोचो कि यू कैन डू इट.
ऑलराइट। और जो तीसरा स्लाइड मैं आपको दिखा रहा हूं, मैं तो जल्दी में जा रहा हूं क्योंकि ये सब आपने सुना है, आप लोगों ने सुना है या आपने महसूस किया होगा, बट स्टिल जस्ट रिफ्रेशिंग टू योर माइंड दैट बिकॉज आई टोल्ड एट द बिगिनिंग दिस इज अ कंप्लीट स्किल सेट, सो दीज आर ऑल थिंग्स विच आर वेरी इंपॉर्टेंट टू बिल्डिंग योर कॉन्फिडेंस, बिल्डिंग योर एफर्ट्स। ऑलराइट, बिलीव इन योर सेल्फ, बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, बिलीव इन योर सेल्फ, योर सेल्फ बिलीव सिस्टम विल यील्ड यू amazing results, my dear brothers and sisters, amazing results, okay? So believe in yourself, in that, in the word believe, you can see be, and yourself, you can just take you, it's be you. That means what? You have to believe in yourself first. If you don't believe in yourself, I don't think so you can achieve anything, nor you have a trust on achieving something success or something better, but you have to believe in yourself first. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैं कर सकता हूं, मैं कर पाऊंगा, मैं कोशिश तो करूंगा, आई कैन ट्राई, देयर इज नथिंग हार्म इन ट्राइंग। दोज पीपल हु ट्राइड देयर लक मे बी फेल्यूर एट द बिगिनिंग स्टेज, बट दे हैव अचीव्ड सक्सेस समवेयर और अदर, एंड दैट फेल्यूर हैज गिवन देम अ लेसन टू लिव देयर लाइफ इन अ पॉजिटिव वे। सो यू बिलीव इन योर सेल्फ फर्स्ट। कहां से भी आए, कुछ भी मुश्किलें हो जाए, ये मत सोचो कि ये मेरे से नहीं होगा, मैं नहीं कर पाऊंगा, कोशिश तो करो। This is what I wanted to tell. Confidence. Confidence. This is what I was trying to tell you in this particular slide. Let's go to the next slide. And next slide, see, this is very important slide. There are many things in this slide. But what I want to concentrate on is something which was taken from William Shakespeare's words. And he is telling that when I got enough confidence, the stage was gone. When I was sure of losing, I won. When I need people the most, they left me. When I learned to dry my tears, I found a shoulder to cry on. And when I mastered the art of hating, somebody started loving me. What is the, content of it? In a simple words, the content of it is you have to try something. You have to put in your effort somewhere. If you try something and if you put in your efforts, I'm sure somewhere or other you will be achieving success. And even if you don't get success at the initial stage, your failures will give you a lesson to understand, lesson to live, which will again lead to success. Remember this. There is one nice saying which I always tell this during my training programs is, past is something which you cannot change. Future is not in your hand. This day is yours. जो बीता हुआ कल आप बदल नहीं सकते हैं, जो क्योंकि वो बीत गया है। आने वाला कल आपके हाथ में नहीं है, क्योंकि आपको पता नहीं आने वाले कल में क्या होने वाला है। लेकिन आज का दिन जो है वो आपके हाथ में है। दोस्तों, ये दिन को इस्तेमाल करो। आज जो मैं करना चाहता हूं, जो मेरा प्रयास है, जो मेरा एफर्ट्स है, आज करूंगा मैं। क्योंकि मैं भले ही इन द पास्ट आई हैव अचीव्ड लॉट ऑफ फेल्योर्स, एवरी स्टेप आई टुक वॉज अ फेल्योर, इट्स ओके with something which you cannot change. Future, इसका मतलब ये नहीं कि future में भी आपको यही failure मिलेगा, नहीं, कहीं नहीं लिखा है, okay? The efforts, the thought process, the work, what you do today will lead you to success in your future. This slide is all about inferiority complex. Inferiority complex में अपने आप को नीचे दिखाना, अपने आप में जो positive energy होनी चाहिए उसको नजरअंदाज करना, I would say neglecting the capabilities. All right, हम में वो काबिलियत है, हम में कुछ तो है, लेकिन हम यही सोचते हैं, जैसे शुरुआत होती है नेगेटिव सोचना, इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, अपने आप को नीचे दिखाना, अपने आप को कमजोर समझना, नहीं, डोंट डू दैट एवर। मेन थिंग, बी ओपन माइंडेड। ये जिसको जिन लोग सोच रहे हैं कि अपने अंदर इंफियोरिटी कॉम्प्लेक्स है, मैं नहीं हूं, मैं बहुत छोटा सा आदमी हूं, मैं साधारण सा आदमी हूं, मैं गांव से आता हूं, एक थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा हूं, मेरे में उतना टैलेंट नहीं है, मेरे में उतना एबिलिटी नहीं है, उनको मैं ये बोलना चाहता हूं कि फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट बी ओपन माइंडेड। लर्निंग विल नेवर एंड। ओके, एवरी स्टेप विच यू डोंट नो इज अ लर्निंग फॉर यू। लाइक एक लड़का अगर गांव से आता है, शहर उसके लिए लर्निंग है। You're doing a graduation, going for the post graduation, it's a learning for you. आप कॉलेज की दुनिया से काम पे आ जाते हैं, नौकरी पे आ जाते हैं, it's a learning for you. Bachelor, spinsters, you're getting into marriage, it's a learning for you. So every step is learning in your life, my dear brothers and sisters. Every step is
लर्निंग इन योर लाइफ. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट बी ओपन माइंडेड. लोग गलत सोचेंगे मेरे बारे में, नहीं सोचो, ये तुम्हारा काम नहीं है. तुम्हारा काम ये है कि अपना एफर्ट्स डालना, अपने आप पे भरोसा रखना. ओके, दिस इज द फर्स्ट स्टेप. सेकेंड, कंपेयर योर एक्शंस टू योर ड्रीम्स. लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने आप को किसी और से कंपेयर करते हैं कि वो ऐसा है, मैं ऐसा हूं, उसके पास ये है, मेरे पास नहीं है, मेरे पास ये है, उसके पास नहीं है, मेरे पास इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है, उसके पास नहीं है. वो तो कॉन्फिडेंटली बात कर रहा है, उसका कम्युनिकेशन अच्छा है, वो बहुत कुछ सोचता है, उसके पास ये है, वो है, वो है, मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है. नो, दैट्स इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स. तो व्हाट यू शुड टीच, व्हाट शुड यू लर्न इज कंपेयर योर एक्शंस टू योर ड्रीम. इफ यू रियली वॉन्ट टू कंपेयर, इफ यू रियली वॉन्ट टू कंपेयर, आपको कंपेयर करना ही है. तो जो सपना आपने देखा था, जहां आपको, जहां अपने आप को आपने देखा था, उस सपने को और जो एक्शन आप कर रहे हैं, प्रयास जो कर रहे हैं उस एक्शन को पाने के लिए, उस कामयाबी को पाने के लिए, उससे कंपेयर करो, उससे कंपेयर करो. सी द गैप दैट वेयर आई एम स्टैंडिंग हियर, व्हाट आर माय एफर्ट्स एंड वेयर आई वांट टू बी. इफ यू रियली वांट टू कंपेयर, कंपेयर योर एक्शंस टू योर ड्रीम्स. डोंट कंपेयर योरसेल्फ टू समवन एल्स, बिकॉज ही मे हैव हंड्रेड्स ऑफ प्रॉब्लम्स विच यू डोंट हैव एंड यू मे हैव हंड्रेड्स ऑफ प्रॉब्लम्स विच ही डोंट हैव. सो इट इज जस्ट मियर वेस्टेज ऑफ टाइम एंड एनर्जी एंड कॉन्सेंट्रेशन इन comparing yourself to others. Remember that. Third point, only 5 points there are, I am going to concentrate on. And third point is that surround yourself with warm, loving and accepting people. Even if you don't have warm, loving and accepting people, it's okay, be alone, but don't get into an environment where there is negativity. आपको तीन चीजें बता रहा हूं मैं. एक, there is an environment of negativity, there is an environment of positivity, and there is you yourself. Try your best to be in the positive environment, जहां लोग आपके बारे में अच्छा बोलते हैं, जहां लोग आपके बारे में भलाई चाहते हैं, वो वातावरण में रहना पसंद करो. Okay? Even if you cannot be in that particular environment, it's okay. It's okay. You be alone. Be self-motivated. Be confident by yourself. But don't be in an environment where there is negative. यार मैं कुछ हासिल करना चाहता हूं, यार मैं कुछ बनना चाहता हूं, यार तेरे से नहीं होगा, ये माहौल में मत रहेगा, ये माहौल में मत रहेगा. जितने लोगों ने आज तक अचीवमेंट किए हैं, अपने आप को कुछ साबित करके दिखाया है इस दुनिया में, दे आर द पीपल हु वेर इन अ पॉजिटिव प्लेस और कंसिडर्ड देमसेल्फ एज पॉजिटिव एनर्जी एंड दे ट्रस्ट इन देयर कॉन्फिडेंस व्हाट इज देयर इन देम. दे नेवर बीन इन टू नेगेटिव एनवायरमेंट और दे नेवर कॉन्सेंट्रेट ऑन नेगेटिव थिंग्स अराउंड देम. ऑलराइट, ये तीन चीजें मैं बता रहा था, नेगेटिव सराउंडिंग, पॉजिटिव सराउंडिंग एंड बाय योरसेल्फ. गुड टू बी इन द पॉजिटिव सराउंडिंग और बाय योरसेल्फ, बट नेवर बी इन टू नेगेटिव सराउंडिंग. एंड इवन इफ देयर सराउंडिंग, यू आर फोर्स्ड टू लिव इन अ सराउंडिंग वेयर देयर इज नेगेटिविटी, भगवान ने दो कान दिए हैं, यहां से सुनने के लिए, यहां से छोड़ने के लिए, याद रखो इसको. गेट ग्राउंडेड इन योर ओन वैल्यूज, नॉट अदर पीपल्स. वो कैसे, दिस इज ऑल अबाउट कंपैरिजन. आई वाज ऑलवेज concentrating on the comparison. Don't compare yourself, good or bad, no. You compare your dreams with your actions. That's all. Okay? The fifth one is, first think good about yourself. बहुत जरूरी है दोस्तों. अगर आप अपने आप पे विश्वास नहीं रखते हैं, अपने आप के बारे में भलाई नहीं चाहते हैं, मुझे नहीं लगता आप किसी के बारे में भलाई सोच सकते हैं या अपने जिंदगी में कुछ हासिल कर सकते हैं. So remember, my dear friends, first trust yourself, believe yourself, and most importantly, respect yourself. Because if you don't respect yourself, I don't think so you know the meaning of respect, or so that you can give the respect to others. Very, very important. All right? So these are the basic things which I was talking about, inferiority complex, confidence building, and the example which I have given, which is very important, Capsule's story. I'm sure this will motivate you to lead yourself in the right way. Alright? ये कहानी एक छोटे से लड़के की. I'm sure you have heard this. You know, that is nothing special in my training program. I'm sure everything you have heard, but I just twist a little bit of it. So ये कहानी है इस लड़के की, where this is all about self-confidence. Okay? So there was a village which was absolutely on drought. 12 महीने से बारिश नहीं है, उस गांव में बारिश नहीं आया, पानी नहीं था पीने के लिए. तो लोगों ने यह सोचा कि हम सब इकट्ठे हो जाएंगे एक दिन और उस पहाड़ पे जाके दुआ करेंगे, ऊपर वाले से दुआ करेंगे तो शायद बारिश हो जाएगी.
So this is what their plan was. So that was the village. It was a small little village. It was not a big village or town or a city. It was a small village where there was no rain or there was no rain for entire 12 months, and there was difficulty of drinking water and all the other problems which you come across when there was a drought. Okay, so they were facing the same problem. So they decided that we all will get together and go to that hill, and on the top of the hill we will pray to God, and they were sure that they may get some rain. Okay, so that was the day. They all got together in one particular place, and now it's time to march towards the hill. लेकिन इस कहानी में यहां बहुत अच्छा ट्विस्ट है कि लोग तो इकट्ठे हो गए, पूरा पूरा का पूरा गांव इकट्ठा हो गया, लेकिन एक ही बंदे ने, एक ही छोटा सा बालक ने, there was only one little boy who took umbrella with him, who took umbrella with him. बस वही एक छोटा सा बालक था जो अपने हाथ में एक छतरी पकड़ के निकला था. पहाड़ पे चढ़ा ही नहीं, दुआ भी नहीं किया, लेकिन उसको यकीन था कि साथ में जाने से और वहां से दुआई करने से जरूर बारिश आ जाएगा. ऊपर वाला अपनी अपनी दुआ सुन लेगा, अपना जो भी मांगा थे वो मिल जाएगा, और आते वक्त बारिश आ जाएगी. और अगर बारिश आएगी तो हम भीग के आना पड़ेगा ऊपर से नीचे तक. तो इसलिए ही वॉज वेल प्रिपेयर्ड विद एन अम्ब्रेला. सो दिस इज टू थिंग्स टू अंडरस्टैंड हियर. वन इज preparation and the other thing is your self confidence. So it's very important you to keep self confidence. जो जो भी करते हो, मैंने अपनी जिंदगी के बारे में बताऊं तो बहुत सारी चीजें मैंने, बहुत सारे कदम मैंने ऐसे उठाए जहां पे मुझे failure मिला है, but still I put in that effort. So that is very important, my dear friends. You have to put in your efforts. You have to try. कोशिश ही नहीं करोगे तो कामयाब या failure it's बात की बात है, जैसे मैंने बताया. But you have to put in your efforts and be confident that ये मैं कदम उठा रहा हूं, इसमें कुछ ना कुछ होगा, अच्छा या बुरा कुछ तो होगा, लेकिन अपने आप में कुछ सीख सकता हूं मैं. भले ही मैं अगर तरक्की करूंगा तो तरक्की करूंगा, अगर मैं कामयाब नहीं हो पाऊंगा, मैं फेल्यूर हो जाऊंगा, तो एटलीस्ट मैं कुछ सीख सकता हूं. सो दिस इज द कॉन्फिडेंस लेवल विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सो दिस इज समथिंग विच आई वॉन्ट टू मेक अ नोट ओवर हियर. वन, बी सेल्फ कॉन्फिडेंट. वट एवर स्टेप्स यू टेक, वट एवर थिंक यू आर थिंकिंग अबाउट, be confident on that, because that may lead to success or failure, and failure it is also an opportunity for you to learn to move towards success. All right, so that's jo maine hamare naujawanon mein, especially the people who are coming from college and they have just joined a work, or those people who are already having 4 or 5 years or 10 years of experience in working, the basic problem in India, basically I would say specifically I want to talk about Indian youths. The basic problem which I see is the communication skill. और सबसे बड़ा problem उसमें भी ये होता है कि भाई मुझे सब कुछ तो आता है लेकिन मैं English में बात नहीं कर पा रहा हूँ यार. सब कुछ तो आता है मेरे पास, सब कुछ तो है, मैं पढ़ा लिखा हूँ, इतना marks है मेरे पास, इतना नौकरी मिल गया, लेकिन जब English में बात करने का मौका आता है तो थोड़ा मैं किसक सकता हूँ यार, मैं किसक जाता हूँ, मुझे पता नहीं क्यों मैं पीछे हट जाता हूँ, क्योंकि मैं आई एम नॉट कॉन्फिडेंट इन टॉकिंग इन इंग्लिश. ऑलराइट friends, I just want to make sure that I am also coming from a village. That doesn't mean that village doesn't have English education. No, we all have basic English education. But if you want to advance yourself in a language, in any language for that matter, it may be English or any other language, if you want to advance yourself in any language, it is very important you put in your efforts in that particular language. First, you should have that interest. You should have confidence that I today or tomorrow I will study this language, I will talk fluently in this particular language, and you have to practice. Kyunki bahut sare naujawan mere ko bolte hain mere ko sab kuch to aata hai yaar lekin English mein baat nahi kar sakta yaar, kahin galat to ho gaya to problem ho jayega, logon ke samne izzat chali jayegi. No, nothing like that. Okay, so very very important is, there is another video which is which I will be taking shortly, and it will be coming to you on communication skill. So that is specific video, but here I just want to touch the topic with saying that बहुत सारे लोगों में ये problem होता है कि मेरे में English नहीं बात कर सकता हूँ. And today's generation or today's world, the basic requirement is knowing English. It's very important you to develop your communication skill in terms of English, because that's a global language, that's a business language accepted around the globe. So it's very important you to know English. कोई भी भाषा जैसे मैंने बताया सीखना है, सिंपल सी चीज है. एक, आपको इंटरेस्ट होना चाहिए, दूसरे, अपने आप पर भरोसा होना चाहिए, और तीसरा जो है, जो बहुत जरूरी है, प्रैक्टिस करना चाहिए. यू हैव टू लिसन वेर एवर यू आर, यू गेट एन अपॉर्चुनिटी. आजकल तो मोबाइल तो हर बंदे के पास है, जिसमें गूगल है, इंटरनेट है, सब कुछ तो है. सो लिसन टू दोस वीडियोस वेयर पीपल आर टॉकिंग इन इंग्लिश. सो लिसनिंग एंड टॉकिंग,
दैट्स ऑल, एक भाषा आसानी से सीख सकते हैं, ये मैं आपको बताना चाहता हूं। दूसरा जो स्लाइड है, आई वुड से पॉसिबली दिस इज द लास्ट स्लाइड इन दिस सेशन, एंड ये जो चीज है इसमें से चार चीजें हैं। द फोर थिंग्स विच आई वॉन्ट टू टेल इज, जो भी चीज आप अपने जिंदगी में करना चाहोगे, whatsoever it is, I'm not telling this specifically that yes, I want to be a good speaker. Yes, you can become a good speaker, follow this first step. Or no, I want to achieve success in my life, follow this first step. Or I want to get into a business, follow this first step. Whatsoever, my dear friends, whatsoever you want to achieve in your life, these four things are very important. Point number one, planning. Have a proper planning. हमारे में बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि प्लान नहीं किया, किसी ने बताया कि ये करो, सीधा जाके कर दिया, और मेरे दादाजी ने या मेरे पूर्वजों ने ये किया था तो मैं भी कर दूंगा। नो, प्लान योर सेल्फ। इज इट समथिंग रिलेटिंग टू यू? इज इट समथिंग विच द एबिलिटीज और टैलेंट, अगर मैं ज्यादा प्रैक्टिस करूंगा या जो भी कुछ करूंगा मैं हासिल कर सकता हूं क्या? प्लान करो, प्लान करो, और प्लान करने के लिए एक्सपर्ट्स का सजेशन ले लो। यू विल, देयर इज नथिंग हार्म इन टेकिंग सजेशन फ्रॉम एनीवन। उस पे अगर काम करना है, उसको अपनाना है या रिजेक्ट करना है, बात की बात है। फर्स्ट रिसीव द इनपुट्स फ्रॉम अदर्स, फ्रॉम द एक्सपर्ट सो कॉल्ड और एल्डर्स सो कॉल्ड। प्लानिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्लान कर दो। इसके लिए अभी गूगल है, इंटरनेट है, सब कुछ मिलेगा आपको। अगर जो भी चीज आपको प्लान करना है, आपको रेडी यू नो इंफॉर्मेशन मिलता है, रेडी टैक्टिक्स मिलता है, रेडी टेक्निक्स मिलता है, एक्सपर्ट्स की बातें मिलती है। सो प्लान योर सेल्फ प्रॉपरली, फर्स्ट स्टेप, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, प्लान योर सेल्फ। सेकेंड स्टेप, प्रैक्टिस। जैसे मैं अगर एग्जाम्पल दे दू कि अ गुड स्पीकर फर्स्ट ऑफ ऑल ही शुड प्लान वॉट इज गोइंग टू स्पीक। यस, सेकेंड प्रैक्टिस, ही हैज टू गिव अ प्रैक्टिस। कितना भी एक्सपर्ट स्पीकर हो, आई नो दैट देर आर स्पीकर्स हु राइट अवे कम इन फ्रंट ऑफ क्राउड एंड टॉक टू आवर्स। यस, बट देर आर डेज, there are weeks, there are months, there are years behind them where they have practiced, and that's the reason why today they come in front of. मैं अगर एक प्रोग्राम होस्ट कर रहा हूँ आज, मैं ज्यादा तैयारी नहीं करता, मैं भी ज्यादातर आधा घंटे का तैयारी करता हूँ। अगर वो बड़ा सा प्रोग्राम है तो एक घंटे का तैयारी करता हूँ। वो इसलिए क्योंकि मेरी जिंदगी में, जैसे मैंने बताया, 600 इवेंट्स होस्ट कर चुका हूं मैं, एंड आई हैव पुट डेज, नाइट्स एंड ईयर्स टूगेदर टू प्रैक्टिस। सो प्लान, very important, and second one is the practice, and the third one is engage your people, engage your audience, engage your surroundings, very very important. So when you're talking, when you're giving a speech, or when you're conducting a team meeting, being a team leader or a team manager, you're conducting a team meeting, you're talking to a senior, so you're giving a presentation to your seniors, or you're giving an information to your subordinates or your juniors, it's very very important that you should engage your audience. ऐसा कुछ plan नहीं करो, ऐसा कुछ प्रैक्टिस नहीं करो कि उनको समझ में ही ना आ जाए। नो, सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंगेजिंग योर ऑडियंस। इट इज नॉट दैट वन साइडेड होना चाहिए, इट्स अ कमांड, इट्स अ ऑर्डर। नो, यू आर नॉट इन मिलिट्री, दिस इज ऑल अबाउट अ डिफरेंट स्टोरी, दिस इज अ स्टोरी ऑफ योर लाइफ। सो प्लान इट वेल, प्रैक्टिस इट वेल, एंड एंगेज योर ऑडियंस। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव अ गुड कम्युनिकेशन, गुड रिलेशन बिटवीन यू एंड योर रिसीविंग एंड। यू आर द गिविंग एंड, देन देर शुड बी अ रिसीविंग एंड, एंड इफ देर इज अ गिवर, देन यू आर द रिसीवर। सो बोथ देर शुड बी एन एंगेजमेंट, देर शुड बी एन ऑडियंस एंगेजमेंट। ये जो तीसरा चीज है, और चौथा चीज है, और आखिरी चीज है, पे अटेंशन टू योर बॉडी, पे अटेंशन टू योर एक्सप्रेशंस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप खुशी से रहोगे तो कोई आके ये नहीं बोलेगा आपको कि क्यों दुखी हो, कभी नहीं बोल सकते, यही बोलेंगे क्यों खुशी, खुश क्यों हो, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस हैप्पीनेस, यही तो पूछेंगे ना। और या अगर कोई रोता रहा, कोई नहीं आके बोलेगा ये यू आर हैविंग अ फन टाइम, नो, नो वन विल आस्क। व्हेन यू आर क्राइंग, पीपल विल अंडरस्टैंड दैट यू आर इन अ इमोशनल मोड। व्हेन यू आर हैप्पी और व्हेन यू आर स्माइलिंग, पीपल विल अंडरस्टैंड यू आर इन अ जॉयस मोड। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव अटेंशन टू योर बॉडी लैंग्वेज। जो भी आप बात करना चाहते हैं, जो भी आप you know putting it across in front of a crowd or in front of you are receiving, and it is very important, it should be in your body language, it should be a part of your body language. And for this, it's very important, this is a part of your planning and practicing. Especially I'm concentrating on public speaking, and professionally also, during your team meetings or during a program hosting, and everywhere and anywhere you require something where you have to put in your body language. अगर एक बेहतरीन स्पीकर है जो बहुत सारा
प्लानिंग करके आया है, प्रैक्टिस किया है उसने, ऑडियंस को इन्वॉल्व कर रहा है, लेकिन अपना एक जगह पे खड़ा होकर बात कर रहा है, यू आर नॉट इंटरेस्टेड। अगर मैं भी अगर 10 मिनट एक जगह पे बात करके एक बिल्कुल एकदम अटेंशन मोड पे या स्टैंडर्डाइज मोड पे अगर मैं बात करूं तो कौन सुनना चाहता है? कोई नहीं सुनना चाहता है। सो बॉडी लैंग्वेज इज वेरी इंपॉर्टेंट। सो दीज फोर थिंग्स वेरी इंपॉर्टेंट इन ईच एंड एवरी स्टेप यू टेक, इन ईच एंड एवरी प्रोजेक्ट ऑफ योर्स, एंड स्पेशली इन द स्किल सेट एनवायरमेंट, द कम्युनिकेशन स्किल इट विल बी, और कॉन्फिडेंस, जो भी हो, ये चार चीजें बहुत जरूरी है। एक जो बेहतरीन प्लानिंग होना चाहिए, दूसरा उसको उस प्लान को प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, और तीसरा अपने जो एनवायरमेंट है, एनवायरमेंट में लोग हैं, उनको उनको जो यू नो यू शुड डीलिंग विद दोज ऑडियंस, एंगेजिंग दोज ऑडियंस इज वेरी इंपॉर्टेंट। एंड द फोर्थ वन वेरी इंपॉर्टेंट इज योर बॉडी लैंग्वेज, बिकॉज योर बॉडी लैंग्वेज इज ऑल्सो शो अ लेसन इंप्रेशन अमंग द ऑडियंस। ऑलराइट, एक जो लास्ट चीज है, जो बेहतरीन चीज है, जो गौतम बुद्ध ने बताया था हमको, और ये चीज है हमको, मतलब मुझे नहीं, ये गौतम बुद्ध जो पहले बता के गए हैं, जो हमको गूगल में या इंटरनेट में पढ़ने को मिलता है, आजकल व्हाट्सएप फेसबुक में पढ़ने को मिलता है, एंड दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी ब्यूटिफुल सेंटेंस, दैट इज द माइंड इज एवरीथिंग, द माइंड इज एवरीथिंग, द माइंड इज एवरीथिंग व्हेन यू थिंक यू बिकम, द माइंड इज एवरीथिंग व्हेन यू थिंक यू बिकम। अगर सोचोगे ही नहीं तो क्या हासिल करोगे? It's very, very important that you think. That's a part of planning, what I was telling. You think that what you want to become. You think that what is your requirement. You think that what is the world is asking from you. And that's very important. Jaise Gautam Buddha ne bataya, your mind, what you think is what you become. Agar achha sochoge, to achha ban paoge. Agar bura sochoge, to bura hi banoge. There's nothing, something which is, you know, magic or something is that. It's all about your thought process, your efforts. All right? एक लास्ट कहानी बोलना बहुत जरूरी है। दिस स्टोरी इज ऑल अबाउट वंस स्वामी विवेकानंद वॉज वॉकिंग ऑन अ आफ्टरनून, ओके, एंड ही वॉज पासिंग बाय अ गार्डन, एंड देर वॉज अ बेंच इन द गार्डन, एंड इट वॉज अ सनी डे, यू नो, हॉट सनी डे इन अ समर, इट वॉज आफ्टरनून अराउंड 12 o'clock, व्हेन ही वॉज वॉकिंग, अ यंग मैन वॉज स्लीपिंग ऑन अ बेंच, ओके, यंग मैन वॉज स्लीपिंग ऑन द बेंच, सो स्वामी विवेकानंद वोक हिम अप एंड सेड, यंग मैन, दिस इज अ टाइम फॉर यू टू वर्क, नॉट टू स्लीप, बिकॉज इट्स आफ्टरनून 12 o'clock, it's time for you to work and not to sleep at this time, in this hot sunny time, not to sleep. This young man got up and asked Swami Vivekananda, why should I work? Swami Vivekananda told him, see, if you work, you will accumulate some money with you. End of the day, when you work for an entire day, you will get some money, right? Or you work for a job or something where you get a salary at the end of the month. So you have to work to earn money. So the young man replied, see, looking at Swami Vivekananda, he was asking, okay, I earned money. After that, Swami Vivekananda told, after that, when you get money, you keep it in your bank or you do some sort of investment which will result you a good business or maybe a good returns. After that, Swami Vivekananda told, when your money is with you, you can take a land, you can build a house of on your own, a house of your own. After that, you can, you know, you are young at your age, so you can marry a beautiful girl and then you can have a kid or, you know, have a family, basically. After that, see, now you have everything. You have a job or your business. You have money with you. You have a house of your own. You have a land of your own. You have your wife, your kid. Now it's time for you to sleep on the bed of success. Swami Vivekananda told to that young man, now it's a time for you to sleep on the bed of success. The young man replied to Swami Vivekananda, then what I'm doing now? कुछ लोग है इस दुनिया में, कितना भी समझाओ, कितना भी बोलो, जो भी करो, वीडियो निकालो, फेसबुक में डाल दो, व्हाट्सएप में डाल दो, जो करना है करो, लेकिन फिर भी वो लोग अपने आप को बदलते नहीं। Those people will never change themselves, nor they achieve anything. There is no single person, you know, who has not put in his efforts and who has not, you know, brought change in his thinking has achieved success. कुछ लोग तो है हमारे बीच में भी हो सकते हैं, आपके परिवार में हो सकते हैं, आपके फ्रेंड सर्कल में हो सकते हैं, आपके कंपनी में हो सकते हैं, आपके कॉलेज में हो सकते हैं, जो अपने आप को बदलना नहीं चाहते। इन लोगों से दूर रहना बेहतर है, और अपने आप में हमेशा ऐसे लोग नहीं बनो कि जो बदलना नहीं चाहते। चेंज इज अ कॉन्स्टेंट टर्म, यू नो, बिकॉज देयर इज वन नाइस सेइंग इन इंग्लिश, चेंज बिफोर द चेंज चेंजेस, इफ यू डोंट चेंज देन चेंज विल चेंज यू, सो इट्स बेटर यू टू चेंज बिफोर चेंज चेंजेस। बहुत लंबा सेंटेंस है, समझने के लिए बहुत मुश्किल होगा, लेकिन अगर मैं धीरे से बोलूं तो जरूर समझ में आएगा। चेंज बिफोर द चेंज चेंजेस, यू हैव टू चेंज बिफोर द चेंज चेंजेस, इफ यू डोंट चेंज
then change will change you. So it's better you to change before change changes you. Beautiful sentence if you really understand this. It's very important you to change in your life every moment, every time, because that change will give something good, something better in your life. Okay, so this was my video all about a skill set, about communications. Yahan pe maine communication skill ke bare mein baat kiya, stage fear ke bare mein baat kiya, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के बारे में बात किया, प्रेजेंटेशन के ऊपर बात किया, जो चार चीजें बहुत जरूरी है हर एक चीज के लिए, इसके बारे में मैंने बात किया. अपने आप को नीचे नहीं दिखाना है, अपने आप को इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में नहीं डालना है, ये मैंने बताया. दोस्तों अगर आपको ये वीडियो रियली बहुत जरूरी है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, पूरा समझें, जो चीज है आपको जरूर उसमें कुछ सीखने को मिलेगा अपनी जिंदगी में. अगर आप यू नो यू पुट इन दीज थिंग्स इन योर लाइफ, यू विल डेफिनेटली अचीव सक्सेस और अचीव समथिंग बेटर, समथिंग बेनिफिट. इफ यू रियली लाइक दिस वीडियो देन प्रेस द लाइक बटन, एंड इफ यू वॉन्ट टू कमेंट ऑन दिस वीडियो और यू वॉन्ट समथिंग टू टेल और एक्सप्रेस, यू हैव अ कमेंट बॉक्स ओवर देयर. बट डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, बिकॉज दैट्स अ मोटिवेशन फॉर मी टू गेट इन टू अर नेक्स्ट वीडियो और टीच यू समथिंग एल्स, समथिंग बेटर. सो गिव मी एन अपॉर्चुनिटी बाय सब्सक्राइबिंग दिस वीडियो. Very, very important. If you want me to talk on specific topic, if you want me to guide you on something else, put it on the comments so that I can get back to you very soon. Thank you so much, each and every one of you. And especially, I would like to thanks for people who have motivated me. Definitely, this video is not to show off myself because I don't need to do that. इसकी कोई जरूरत नहीं मुझे किसी लोगों के सामने शो ऑफ करने की, लेकिन ये वीडियो इसलिए चाहिए. बहुत सारे लोगों ने मेरे को बोला कि तुम होस्ट करते हो, तुम लोगों के सामने बात करते हो, तुम्हारा कम्युनिकेशन स्किल अच्छा है, हमको भी कुछ टिप्स दे दो, कुछ सिखाओ. तो वीडियो के जरिए मैं ये बताना चाहता हूं कि जो मेरे में है मैंने पूरी कोशिश की है आपके सामने रखने के लिए. अभी आपकी जिम्मेदारी इस वीडियो को पूरा सुनना है. सुनना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, अपनी जिंदगी में आजमाना बहुत जरूरी है, अपने हर चीज में हर काम में अपनाना बहुत जरूरी है. सो दैट there's something better, a good day for you ahead. All right, thank you so much, and all those people who have supported me, motivated me, I would like to thank them. And don't forget to like, comment, share and subscribe. Thank you. This is your friend Lionel.